क्या आप जानते हो दुनिया का सबसे बड़ा हेलीकॉप्टर कौन सा है जिसके रोटर की लंबाई एरोप्लेन विंग्स के बराबर होती है? यह है Mi-26, आज तक का दुनिया का सबसे बड़ा हेलीकॉप्टर। आप इसकी ऊंचाई का अंदाजा इस बात से लगा सकते हो कि इस हेलीकॉप्टर की ऊंचाई 3 मंजिला इमारत की ऊंचाई के बराबर होती है। 1957 में बनाए गए दुनिया के सबसे बड़े हेलीकॉप्टर का सबसे ज्यादा वेट कैरी करने का वर्ल्ड रिकॉर्ड है। इस हेलीकॉप्टर ने अपने से डबल वजन के साथ 200 किलोमीटर की उड़ान भरी थी। इस हेलीकॉप्टर का वजन 28,000 किलोग्राम है, जबकि इसने 56,000 किलोग्राम वजन के साथ उड़ान भरी थी, जो आज तक का वर्ल्ड रिकॉर्ड है। आपकी जानकारी के लिए बता दूं, Mi-26 एरोप्लेन को भी लेकर उड़ सकता है और आपको ये जानकर हैरानी होगी कि इसकी लंबाई 3 बसों की लंबाई से भी ज्यादा होती है।